ईश्वर का द्वार, धर्म का द्वार, मोक्ष द्वार संकीर्ण है, सूक्ष्म है। कृपा होई परिपूर्ण परमात्मा दी रहमत पर बख्शिश होई तो अकथ अवस्था नु प्राप्त होए, उन्हां दा मन चुप कर गया, वो ईश्वर दा रूप हो गए, वो भले ने महान ने साहिब रहमत करन के जो अगम्य बात आज आया, इसकी जो बारीकियां ने साड़ी जिंदगी च उतरन। मैं एक दफा फिर दोहरावा, खुलासा किसी वक्त फिर कर करके नहीं मिलेगा, बोल बोल के नहीं मिलेगा, जप जप के नहीं मिलेगा। अच्छा, आज संक्रांत भी है, मैं तो समझदा सी समाप्ति। अच्छा, संक्रांत सूर्य क्रांति, सूर्य तो जो क्रांति आती है पलटा आता है, संक्रांत सूर्य क्रांति। सूरज एको रुत अने नानक करते के कहते, पंजाबी असी संक्रांत कहने, संस्कृत कहने ने संक्रांति, पुराना शब्द है सूर्य क्रांति, सूरज तो क्रांति, सूरज करके जो रुत्तां बदलदियां, थेतां बदलदियां, महीने बदलते, क्रांति ते सूरज करके। जद मनुख नूं इतना बोध नहीं सी ना, तो मनुख ने दिन महीने गिणतियां दा संबंध चंद्रमा नाल जोड़िया सी, ते चंद्रमा पूरा हो गया, माश कहिंदे ने महीने नूं, पूरन माश महीना पूरा हो गया, पूर्णमासी महीना पूरा हो गया, दिनों की गिनती महीनों की गिनती, इसका आधार चंद्रमा से, चंद्रमा नाल गिणते पूर्णमास पूर्णमासी। बिक्रमी संवत चंद्रमा के आधार से बनाया गया, कोई डेटा अगे पिछे नहीं आउंदियां, चंद्रमा अपने समय सिर पूरा आता है, पूर्णमाशी अगे पिछे नहीं आती, अंग्रेजी महीना अगे पिछे आता है, पूर्णमाशी तो अगे पिछे नहीं आती, वो तो अपने ढंग नाल आती है। हैरानगी हो जाती है, वो कहते ने इन्हां तरीकों नाल मेल नहीं खाता, ये तो तरीका इस भी संबंध है हजरत ईसा नाल जोड़िया है, ठीक है सूरज का महीना, उन्होंने गिनती सूरज नाल जो है चलती, गिनती के आधार ने गल तो सारी इतनी है, ये दो ही देवे ने, दो दीवे चौदह हट नाले, कहते ने एक ब्रह्मंड एक सूरज आंदा एक चंद्रमा आंदा, तो परमात्मा ने अरबा खरबा ब्रह्मंड बनाए ने, तो एक ब्रह्मंड चौदह लोग आते हैं, चौदह लोग जाए बसकीने ताते कहां पले हैं, चौदह ही तबक मने ने मुहम्मद साहब ने, असि में अत कथनी करके उन्होंने बंडन लग पैंदे हैं, फिर तो चौदह तबक की गल करते हैं, चौदह तबक दो दीवियां दे, सूरज ते चंद्रमा दे, दो दीवे चौदह हट नाल, जे ते जी ते ते बन जा, एक ब्रह्मंड उहदे च दो दीवे सूरज ते चंद्रमा,
ਤੇ ਫਿਰ 14 ਲੋਕ ਜਿੱਥੇ ਵਸੋਂ ਹੈ ਜੀਵ ਜੰਤੂ ਰਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਤਾਸਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਸੂਰਜ ਤੇ ਚੰਦਰਮਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਗਿਣਤੀ ਦਾ ਆਧਾਰ ਕਿਧਰੇ ਸੂਰਜ ਬਣਿਆ ਕਿਧਰੇ ਚੰਦਰਮਾ ਬਣਿਆ। ਜਿੱਥੇ ਸੂਰਜ ਕਰਕੇ ਵਰਖਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਫਸਲਾਂ ਪੱਕਦੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਚੰਦਰਮਾ ਕਰਕੇ ਰਸ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਚੰਦਰਮਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਮਿੱਠੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਸਵਾਦਲੀ ਨਹੀਂ, ਬੇਰਸੀ ਚੀਜ਼ ਖਾ ਸਕੋਗੇ? ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਸੂਰਜ, ਰਸ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਚੰਦਰਮਾ। ਗਿਆਨੀਆਂ ਨੂੰ ਸੂਰਜ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ, ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੂੰ ਚੰਦਰਮਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਸ ਚਾਹੀਦਾ। ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੰਦਰਮਾ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਏ ਨੇ, ਗਿਆਨੀਆਂ ਨੇ ਸੂਰਜ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਏ ਨੇ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਹਿਰਦਾ ਗਿਆਨ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ, ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ, ਤਾਂ ਸੂਰਜ ਦੀ ਵੀ ਮਹਿਮਾ ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ ਵੀ ਮਹਿਮਾ। ਨਮੋ ਸੂਰਜ ਸੂਰਜ, ਨਮੋ ਚੰਦਰ ਚੰਦਰ, ਨਮਸਕਾਰ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੀ ਚੰਦਰਮਾ, ਤੂੰ ਹੀ ਸੂਰਜ। ਖੈਰ ਮੁਖਤਸਰ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ, ਸੂਰਯ ਕ੍ਰਾਂਤ ਸਾਂ ਕ੍ਰਾਂਤ, ਜਿਹੜੇ ਮਹੀਨੇ ਜਿਹੜੇ 12 ਮਾਹ ਨੇ ਨਾ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਦਰਜਨ ਹੈ, ਇਹ ਈਸਵੀ ਸੰਮਤ ਨਾਲ ਇਹ 12 ਮਾਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਬਿਕਮੀ ਸੰਮਤ ਨਾਲ। ਬਿਕਮੀ ਸੰਮਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਪਹਿਲਾ ਮਹੀਨਾ ਚੇਤਰ ਦਾ ਹੈ, ਚੇਤ ਪਹਿਲੇ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਜਨਵਰੀ ਇੱਥੇ ਪਹਿਲਾ ਕਰੋ, ਜਨਵਰੀ ਤੇ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਤੇ ਚੇਤਰ ਹੈ, ਤੇ ਚੇਤਰ ਮਾਰਚ ਦੇ ਚ ਪੈਂਦਾ, ਮਾਰਚ ਪਹਿਲਾ ਚੇਤ ਆਏਗਾ, ਮਾਰਚ ਦੇ ਮਹੀਨੇ। ਪਹਿਲਾ ਮਹੀਨਾ ਬਿਕਰਮੀ ਸੰਮਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ, ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ ਗਿਣਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ, ਮੈਂ ਖਗੋਲ ਸ਼ਾਸਤਰੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਇਸਦਾ ਕੋਈ ਲੰਬਾ ਚੌੜਾ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਮਹੀਨਾ ਚੇਤ ਹੈ, ਪਰ ਗਜ਼ਬ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ, ਬਿਰਗੂ ਨੇ ਚੂੰਕਿ ਮੰਨਿਆ ਸੀ ਰੁੱਤਾਂ ਫਿੱਤਾਂ ਦਾ ਬੰਦੇ ਦੇ ਤਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ, ਸਰਦੀ ਦਾ ਆਪਣਾ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ, ਜੇ ਆਖੋ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਗਰਮ ਕੱਪੜੇ ਕਿਉਂ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ? ਗਰਮੀ ਦਾ ਆਪਣਾ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ, ਬਚਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਗਰਮੀ ਤੋਂ, ਬਚਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸਰਦੀ ਤੋਂ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੱਕਰ ਪਾਲੇ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਲੂ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਮੌਸਮ ਬਦਲਦੇ ਨੇ ਸੂਰਜ ਕਰਕੇ। ਬਿਰਗੂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜੇ ਤਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੂਰਜ ਤੇ ਚੰਦਰਮਾ ਦਾ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਤਾਂ ਮਨ ਤੇ ਵੀ ਪੈਂਦਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੂਰਜ ਤੇ ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ ਪੂਜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਆਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖੇ ਕਰਤੇ ਦੀ ਕ੍ਰਿਤ ਨੇ, ਕਰਤੇ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਸੂਰਜਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋਰ ਸੂਰਜ ਨੇ, ਫਿਰ ਹੋਰ ਸੂਰਜ ਨੇ, ਫਿਰ ਹੋਰ ਅਗਾਂਹ ਮਹਾਸੂਰਜ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸੂਰਜ ਤੇ ਚੰਦਰਮਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜੋੜਿਆ, ਆਖਿਆ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਹੁੰਦਾ ਆਪਣੇ ਕਰਮਾਂ ਕਰਕੇ, ਚੰਦਰਮਾ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ, ਸੂਰਜ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ। ਤੋ ਪਹਿਲਾ ਵਾਕ ਕਿਰਤ ਕਰਮ ਕੇ ਵਿਛੜੇ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਮੈਨੂੰ, ਖੇਡ ਤੇ ਕਰਮ ਦੀ। ਔਰ ਅਖੀਰਲਾ ਵਾਕ ਮਹਾਂ ਦਿਵਸ ਮੂਰਤ ਵਾਲੇ ਜਿਸ ਕੋ ਨਦਰ ਕਰੇ, ਮਹੀਨੇ ਚੰਗੇ ਨੇ, ਦਿਨ ਚੰਗੇ ਨੇ, ਰੁੱਤਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਨੇ, ਥਿੱਤਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਹੀ ਚੰਗੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਦਿਨ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ। ਮਹਾਂ ਦਿਵਸ ਮੂਰਤ ਵਾਲੇ ਜਿਸ ਕੋ ਨਦਰ ਕਰੇ, ਨਾਨਕ ਮੰਗੇ ਦਰਸ ਦਾਨ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਹਰੇ। ਤੋ ਖੇਡ ਆ ਗਈ ਕਰਮ ਦੀ, ਰੁੱਤਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਥਿੱਤਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਸੂਰਜ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ। 12 ਮਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਹਿਮਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ, ਕ੍ਰਿਤ ਉਸ ਕਰਤੇ ਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਕਰਤੇ ਦੀ ਸਿਫਤ ਤੋਂ ਸਲਾਹ ਕਰਾਂਗੇ ਕ੍ਰਿਤ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ, ਕ੍ਰਿਤ ਮਹਾਨ ਹੈ ਤੋ ਕਰਤਾ ਮਹਾਨ, ਤਸਵੀਰ ਬੜੀ ਮਹਾਨ ਹੈ ਤੋ ਚਿੱਤਰਕਾਰ ਆਪੇ ਹੀ ਮਹਾਨ ਹੈ, ਸੰਗੀਤ ਦੀ ਧੁਨ ਮਹਾਨ ਹੈ ਤੋ ਸੰਗੀਤਕਾਰ ਆਪੇ ਹੀ ਮਹਾਨ ਹੈ।
कविता बड़ी उच्ची है तो कवि बड़ा महान है, कृत बड़ी महान है तो कर्ता बड़ा महान है, परमात्मा महासूरजां दा सूरज है, उसने ये सूरज बना है, उहदी कृत महान है, बड़ी हलचल है। तो साहिब कहिंदे ने कत्तक दे महीने दा उपदेश, अपने दुखां लई कदी किसे नूं दोषी ना ठहराई, ते तेरे कर्मां दा दोष, कर्म बीज है, बीज दे चों ही फल निकलदा, फल माड़ा निकलिया बीज ठीक नहीं सी, दुख निकलिया कर्म ठीक नहीं सी, दुख सुख फल है कर्म बीज है। इस वास्ते साहिब कहिंदे ने अपने दुखां लई झोली विच पए होए फलां लई अगर दुखां दे फल पै गए ने, किसे नूं दोषी ना ठहराई, तेरे कर्मां दा दोष है जो तू कीते ने। हां जी, अशुभ कर्मां विचों एक मूल अशुभ कर्म है, पैड़ा कर्म, परमात्मा नूं भुल जाना, क्योंकि जब उसनों बंदा भुल जाता है फिर कदम कदम ते भुलता है, फिर सब गलती करता है, जो ईश्वर तो भुलिया उहदा कुछ भी सही नहीं। ईश्वर जिहदी याद दे इंज कह दो उहदा कुछ भी गलत नहीं, इंज कह दो तो ठीक है, वो तो ईश्वर का रूप हो जाता है। ईश्वर नूं भुला के कोई मनुख सही नहीं कर सकता, उस तो भुला होण गियां, भुले होए कोल भुला होण गियां, परमेश्वर ते भुलिया व्यापन सबेर, अगर उसनों भुल गया तो सारे सोग संताप उसनों चंबड़न गए, सारे दुख संताप उसकी झोली छान जी। परमात्मा तो वेमुख होंदियां अनंत जन्मां दा वियोग लग जांदा है, जमदा रहिंदा है, मरदा रहिंदा है, मिलाप नसीब नहीं होंदा। हां जी पढ़ो जी। उन्हों भुला के जितने पदार्थां दे रस सन, माया दे भोग सन, जो मिठा करके सेवन करदा रहा, सब कौड़े हो गए, सब दुख रूप दे चाके प्रगट होए, जिन्हां नूं सुख जानदा सी सब दुख हो के सामने प्रगट होए। हां जी, विच ना कोई कर सकता किस तै होवै रोजा, रोना ते हुण रोज दा है, पर विचोला कौन बने, हुण कौन छुड़ावे, हुण कौन बचावे, कर्म ही सन जिन्हां ने प्रभु नाल जोड़ना सी, कर्म ही ने जिन्हां ने विछोड़ के रख दिता है, तो इस तरह के कर्म ते कीते नहीं, हुण विचोला कौन बने, छुड़ावे कौन, आओ दुख ते सहने पैणगे, भोगने पैणगे। हां जी, जिहड़ा कर्म असी करदे हां उहदा संस्कार बन जांदा है, कर कर करना लिख ले जा, जो असी करदे हां अंदर उहदा संस्कार बन जांदा है, लिखिया जांदा है। करना बीज है, गोड़ देता है, ते गोड़ देता है हुण अंकुरित होवेगा, ते फलीभूत होवेगा, कर देता है तो संस्कार बनणगे, संस्कार बने ने तो इहदे च दुख सुख पैदा होणगे। साहिब इत्थे कहिंदे ने जो धुर दरगाहों लिखिया, जो प्रभु ने विधान बनाया, हुण इसनों कोई मेट नहीं सकदा, इहदे च कोई विचोला नहीं हो सकदा, इहदे च कोई सहायक ते मददगार नहीं हो सकदा। हां जी, कोई ऐसा भाग ऐसा हिस्सा होवे प्रभु दा मिलाप हो जाए तो ये सारे वियोग दुख संताप दूर हो जान, मिट सकते ने, खत्म हो सकते ने। हां जी, नानक को प्रभु राज ले मेरे साहिब बंदी मो, अरदास करदे ने धन गुरु अर्जन देव जी महाराज, हे प्रभु नानक नूं अपने कदमां विच रख ले, चरणां विच रख ले, तू सारे दुखां दे बंधनां दे तोड़न वाला है, तू सारे जन्म मरण दे बंधनां दे तोड़न वाला है। हां जी, कत्तक होवै साध संग बिन सहै सते सोजा, अगर कत्तक दा महीना सत्संग विच बतीत होवे, प्रभु दी याद विच बतीत होवे, तो सुखां दे फुल फल नाल झोली भर जांदी है, महीना आनंद नाल बतीत होंदा है,
जीवन आनंदमई हो जाता है। इतनिया विचार प्रवान करनिया सारिया का धन्यवाद। असीस बख्शनी बुल चुक दी शवा। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।